सोमवार के दिन हर महिला को यह 2 बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो महादेव हो जाएंगे नाराज। अगर आप सोमवार के दिन यह 2 गलतियां करती हैं, तो आपको मंदिर जाने का शुभ फल प्राप्त नहीं होगा। आइए जानते हैं, सोमवार के दिन महिलाओं को कौन-कौन सी यह 2 गलतियां नहीं करनी चाहिए। इससे पहले जितने भी महादेव के भक्त हैं, वे वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। नंबर 1, सोमवार के दिन सुहागिन महिलाएं और कुंवारी लड़कियां भूलकर भी अपने बाल नहीं धोना चाहिए। नंबर 2, सोमवार के दिन पति पत्नी को शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए।